Watch full episodes on Jio Hotstar. दोस्तों, आज मैं अपनी सब पुरानी कारों का ऑक्शन कर रहा हूँ। ऑक्शन की जिम्मेदारी डॉक्टर झटका और घसीटा राम पे है। सुना है घसीटा राम जी को ओल्ड कार ऑक्शन का 20 साल का तजुर्बा है। क्योंकि ये कार बहुत कीमती है, इसलिए इनकी सिक्योरिटी के लिए मोटू पतलू को रखा गया है। डॉक्टर झटका, ऑक्शन शुरू कीजिए। मैं हूँ जॉन और जॉन बनेगा डॉन। ये कार है मेरी, बोलो मुझसे पैसे मांगेगा कौन? वाह बॉस वाह, क्या कविता कही है? कविता को छोड़ो, कार लो और चलो। अरे कोई कसम मेरे मरीजों की, इसे कहते हैं सर मुंडाते ही ओले पड़ना। ओहो, वो मेरी सबसे पुरानी और कीमती कार है। उसकी कीमत 5 करोड़ से ज्यादा है। जल्दी उसे पकड़ो। यस सर। स्टॉप इन द नेम ऑफ लॉ। तुम्हें कानून की कसम, भारत माता की कसम। अय्यम्मा! मोटू तेज और तेज, वो बचने न पाए। मोटू क्या कर रहे हो? पोल खत्म हो गए, सीधा चलो। ओह सॉरी, ध्यान नहीं दिया। अय्यम्मा बचाओ, रुक जाओ। तुम क्या कर रहे हो मोटू? चेस तो जॉन के साथ करना है, मुझे क्यों दौड़ा रहे हो? अय्यम्मा! कार के पीछे आदमियों की रेल है, ये डॉन की चेस है या फिर कोई खेल है? वाह बॉस वाह, क्या कविता कही है? वाह। कविता के बच्चे, कविता को छोड़ो और सामने देख के ड्राइव करो। पापा वाले नु ओए पापा! अय्यम्मा! बचाओ! मोटू कार रोको, कार रोको! अरे पहले चिल्लाते हैं रोको रोको, फिर किसी का पता नहीं। अरे ये तो डॉक्टर झटका पतलू घसीटा के चिल्लाने की आवाज आ रही है, लेकिन वो लोग है कहाँ? हेलो, नमस्ते जी, हाउ आर यू? नमस्ते नमस्ते, फाइन फाइन, थैंक यू।
नमस्ते के बच्चे, कार तेज चलाओ, कार तेज चलाओ। मोटू है दुश्मन, उससे दोस्ती ना निभाओ। वाह बॉस वाह, क्या कविता कही है? कविता के बच्चे कविता को छोड़ो और मार खाने की तैयारी करो। चिंगम के चंगुल से बचना इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल। स्टॉप, आई से स्टॉप। रन, आई से रन। अयो माँ, हमसे क्या भूल हुई जो ये सजा हमको मिली जी। बस बहुत हो गया लड़ाई झगड़ा, अब मुझे और नहीं लड़ना। बहुत अच्छी बात कही मोटू, बहुत अच्छी बात। अब क्या करने का इरादा है हमारे साथ? आसमान से आया फरिश्ता प्यार का सबक सिखलाने। अयो माँ, अब ये क्या है जी? जो भी है भाग चिंगम भाग। ये देखो, मैंने ये कार जॉन से छीन ली। चलो अब वापस चले। लेकिन वो दूसरी कार ले गया है, चलो पीछा करो। बॉस, धक्का मारना पड़ेगा, कार स्टार्ट नहीं हो रही। तुम सबको शर्म नहीं आती कि एक पुरानी कार के पीछे इतनी मेहनत कर रहे हो? कोई नई कार होती तो भी ठीक था। अच्छा ये बात है, अभी देखते हैं कि तुम झूठ बोल रहे हो या सच। आओ दोस्तों। जोर लगा के। थैंक यू, टाटा, बाय बाय, सी यू। मोटू वो हमें बेवकूफ बना गया। यहाँ जगह कम है, अपनी कार में जाओ, अपनी कार में। हैप्पी लैंडिंग, टाटा, बाय बाय, सी यू।
अब कैसे पकड़ोगे मुझे, कोई ये तो बताए। दोस्तों को नमस्ते, दुश्मनों को बाय बाय। ये लीजिए सर आपका अपराधी, जेल में डाल दो इसे। जेल में डाल दो इन्हें। मेरे दुश्मन ये हैं, इन्होंने मेरी करोड़ों की कार तोड़ फोड़ के मिट्टी में मिला दी। अरे जेल में डाल दो इन्हें, मैं इन्हें नहीं छोड़ूंगा, नहीं छोड़ूंगा मैं इन्हें। Watch India's largest kids library only on Jio Hotstar. Download the app now.